beautiful. MashaAllah, MashaAllah. MashaAllah, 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 MashaAllah. घोड़ा अल्हम्दुलिल्लाह, लंबी खड़ी गर्दन जो हाथ के अंदर कंट्रोल में ना आए, लॉन्ग बॉडी स्ट्रक्चर, ब्यूटीफुल बॉडी शेप, रुबाब चेहरा, लटकन, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। छोड़ने की देर अब बच्चा दो पैर पे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, ब्यूटीफुल ब्यूटीफुल। ओए सुभान अल्लाह, दो पैर पे तो कूदना अलग बात है, दो पैर पे 1 2 3 4 5 स्टेप्स, वो भी दो पैर पे, अल्हम्दुलिल्लाह, ब्यूटीफुल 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 क्वालिटी, अल्हम्दुलिल्लाह, कलर, चेस्ट, बॉडी लेंथ, सिक्का, खूबसूरती, रुबाब, लंबी गर्दन। तू इधर आ जा ना, टर्न होके इधर आ जा तू, हाँ इधर आ जा, वही तरफ है। उसको मोहब्बत हो गई तेरे से, नहीं मतलब घोड़ा जैसा करते ना वैसे लगे आस्ते ला। ट्रेनर इसको बोलते घोड़ा। माशाल्लाह 3 फीट हाइट का स्टेज है और ऐसा बच्चा चढ़ता है जैसा कि एक स्टेप हो। हाय, हेलो, नमस्कार and assalamu alaikum to all my friends and viewers of HD Goat Farms। ये जो बच्चा नगीना अल्हम्दुलिल्लाह आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, इस खूबसूरत घोड़े जैसे बच्चे का नाम ज़ुनैन है और ये हमारी पठान सीरीज सीजन 2023 की 6th वीडियो है। ज़ुनैन द गिफ्ट ऑफ अल्लाह नाम जचता है बच्चे पे, सिर्फ थोड़ा सा गौर करे, मसल्स दिखते हैं बच्चे के, अल्हम्दुलिल्लाह, और साथ ही साथ गरम इतना कि अच्छे के कंट्रोल में ना आए। घोड़ा, असली नर घोड़ा बच्चा इस क्वालिटी का है अल्हम्दुलिल्लाह, जिसकी तारीफ की ज़रूरत नहीं। ब्रॉड चेस्ट, ब्यूटीफुल कलर कॉम्बिनेशन, लंबी गर्दन, सुपर अग्रेसिव, लॉन्ग बॉडी, सफ़ेद सिक्के, सफ़ेद खुर, लंबे कान और माशाल्लाह बैलेंसिंग और एक्टिवनेस तो इस कदर है कि आप देख चुके हैं कि 2 पैर पे नहीं 4 पैर पे फुदकता है। 40 इंच प्लस हाइट, अप्रॉक्सीमेट वेट 75-80 kg, बेहतरीन रादर आउटस्टैंडिंग रहेगा इंशाल्लाह 2024 के लिए। जिस किसी भाई को इस बच्चे में इंटरेस्ट हो वो इनके ओनर वलीद भाई को डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं, मैं उनका नंबर डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। एक बात तो ज़रूर बोलना चाहूँगा, इस कदर खूबसूरती के साथ इस कदर एक्टिवनेस और सुपर अग्रेसिवनेस शान है परवरदिगार की जो खल्क करता है। At last, thank you very much for watching this video and take care. Allah Hafiz.